हेलो। क्या हम कल मिल सकते हैं? मुझे तुमसे कुछ बातें करनी है। तुम खुश होगे मुझसे मिलके? चलो ठीक है, कल मिलते हैं हम एक काम करो, तुम्हारे घर तो मैं आ चुकी हूँ, तुम मेरे घर आ जाओ। मैं तो वैसे भी अकेली रहती हूँ, तुम तो जानते हो। हाँ, शाम तक फ्री हो के। ओह हाय, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। थोड़ी देर हो गई ना तुम्हें? कोई बात नहीं, बैठो। कुछ लोगे? चाय, कॉफ़ी, जूस? कुछ नहीं? आ, मुझे तुमसे ये कहना था। आई मीन, अब मुझसे ऐसे शांत रहा नहीं जाएगा, तो मुझे बोलना पड़ेगा। हम लोग 2-3 टाइम से मिल रहे हैं और हमारे बीच चीज़ें हो रही हैं, और अभी तक उस चीज़ पे कोई ढंग से कोई एश्योरिटी आई नहीं है। तो मैंने इस चीज़ के बारे में बहुत सोचा और मैंने फाइनली अच्छे से कन्फेस करने का सोचा। मुझे तुमसे कहना था कि आई लव यू फ्रॉम द वेरी बिगनिंग। बहुत शुरू से तुम्हारे अलावा कोई और कभी अट्रैक्ट किया ही नहीं मुझे। मैं ऐसी लड़की थी, मुझे लगता ही नहीं था कि प्यार वगैरह ये सब मेरे लिए बना है। लेकिन अब मुझे समझ आया कि प्यार मेरे लिए भी बना है, और मेरे लिए तुम परफेक्ट हो, मेरे लिए तुम काफ़ी हो। पिछले बार भी मैंने कन्फेस किया था गार्डन पे, लेकिन उस मोमेंट पे कन्फेस करना मुझे ठीक नहीं लगा। मैंने सोचा तुम्हें नॉर्मली भी कह देती हूँ, आई लव यू। तुम्हें मैंने आज तक जो भी बुली किया, जो भी बुरा भला कहा, अगर तुम्हें बुरा लगा हो तो आई एम सॉरी। लेकिन मैं वो सिर्फ इसलिए कहती थी क्योंकि मेरा नेचर ही वही है। बहुत गुस्सा करती हूँ मैं, पर तुम मुझे झेल लोगे। तुम उस टेस्ट पे तो पास हो गए। मुझे हमेशा मेरे बॉयफ्रेंड्स रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं रहे हैं, पर कोई मुझे झेल ही नहीं पाया। मैं बहुत गुस्सा करती थी, वो लोग अपने ईगो पे लेके मुझे छोड़ दिए और चले गए। लेकिन सिर्फ तुम हो जिसने मुझ जैसी लड़की को झेला और उफ तक नहीं की। चाहे मैंने तुम्हें कितना भी बुरा भला कहा हो, इतने वक्त से तुम्हारी बुली बन के रह रही हूँ और तुमने कुछ नहीं कहा। कहने वाले भी थे तो मैंने तुम्हें रोक लिया और तुम रुक गए। आई लव यू, आई लव यू, आई लव यू, आई लव यू। आई नो दैट यू लव मी टू। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी आंखों में मैंने देखा नहीं? जब मैं तुम्हारे करीब आती थी तब तुम्हारी आंखों में जो चमक होती थी हर बार मुझे दिखती थी, हर बार। तो आज से हम दोनों एक कपल की तरह रहेंगे। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं, हस्बैंड वाइफ की तरह, क्योंकि हमारा रिश्ता अब से वही है। You will marry me, right?
ऑफ कोर्स यू डू बेबी। हमारे केस में विल यू मैरी मी जैसा कोई क्वेश्चन नहीं है। हमारे केस में है यू विल मैरी मी एंड आई विल मैरी यू। मैं अपने आप को कंट्रोल पे रखने की कोशिश करूँगी कि मैं तुम पे ज़्यादा गुस्सा ना करूँ, लेकिन गुस्सा तो मैं करूँगी। और तुम सह लोगे। ओह, दैट्स व्हाई आई लव यू बेबी। चलो आओ, काफ़ी स्ट्रेस्ड लग रहे हो तुम। मेरी गोद पे सर रखो। मुझे कैसे पता कि तुम स्ट्रेस हो? तुम्हारी आंखें बता रही हैं। आज पूरा दिन बहुत ज़्यादा बिजी थे ना। आंखें लाल हो गई हैं तुम्हारी, और ये सर पे देखो, तुम्हारी नसें ऐसे बाहर आ रही हैं। साफ पता चल रहा है कि तुम कितने ज़्यादा स्ट्रेस्ड हो, तुम्हारा सर दुख रहा है। आओ, मैं तुम्हें हेड मसाज दे देती हूँ। मेरे गोद पे सर रखो बेबी। गुड बॉय। अब मैं तुम्हें मसाज करूँगी, ओके? और बताओ, अच्छा लग रहा है ना? आई नो, बहुत अच्छा लग रहा होगा। बताओ, आज का दिन कैसा रहा तुम्हारा? आई नो। अच्छा, तुम्हें काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैं अच्छा मसाज करती हूँ ना? आई नो दैट। Relax. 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 Relax, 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 relax. मेरे नेल्स बड़े बड़े हैं और मैं उससे ऐसे स्क्रैच कर रही हूँ तुम्हारे सर पे। It's feeling good. I know that. Relax, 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 relax.
हे, तुम तो सो रहे थे हाँ? हाँ जी। आई नो इट फेल्ट गुड, है ना? अच्छा, थोड़ी देर और करूँ? परफेक्ट। तुम्हारे बाल काफ़ी अच्छे हैं। तुम्हारी आँखें, वाह। सबसे पहले तुम्हारी नोज़ पे किस करूँगी मैं। तुम्हारी दोनों आँखों पे, तुम्हारे टेम्पल्स पे, तुम्हारे चीक्स पे, अरे अरे तुम उठो मत, ऐसे ही लेटे रहो मेरी गोद पे। एंड नाउ द बेस्ट पार्ट, तुम्हारे लिप्स पे। आज से हम दोनों साथ रहेंगे, हमेशा, हमेशा के लिए। तुम सिर्फ मेरे हो और मैं सिर्फ तुम्हारी। अब से माही और उसका ये प्यारा सा बुली। तुम्हारी बुली मैं हूँ, लेकिन योर बुली लव्स यू बेबी। योर बुली लव्स यू। योर बुली loves you and she always will, हमेशा, हमेशा के लिए। I love you। अच्छा, मैं तुम्हें लिप्स पे जब किस कर रही थी तो मैं अच्छा लग रहा था? ऑब्वियसली अच्छा लगेगा ही, तुमने देखे है ना मेरे लिप्स कितने अच्छे हैं। हमारा फर्स्ट टाइम इतनी परफेक्ट, इतनी हॉट प्लेस में होगा मैंने सोचा नहीं था। दैट वाज सो हॉट ना, कितना ज़्यादा रोमांटिक था वो। और वो कितना ज़्यादा वो पल जब याद आता है तो करंट लग जाता है बॉडी पे। वो पल था ही इतना अमेजिंग। बारिश हो रही थी, हम एक वुडन से छोटे से हट में थे, वहाँ एक बैठने की जगह थी और वाह, चारों तरफ बारिश,
इतनी तेज़ बारिश कि कुछ नहीं दिख रहा था, और हल्की हल्की हल्के हल्के बारिश के स्प्रिंकल्स हमारे ऊपर भी आ रहे थे। उफ, दैट वाज सो हॉट। अच्छा, सच में इतना अच्छा लगा तुम्हें? ऑब्वियसली साथ में मैं थी ना, साथ में माँ ही थी, तो अच्छा कैसे नहीं लगेगा तुम्हें? हाँ जाहिर है अच्छा ही लगेगा। यस बेबी। अभी का क्या, वो सब याद करके अब फिर से मन कर रहा है। तुम्हारा भी कर रहा है, आई कैन सी डैट। यू हार्ड डाउन देयर, आई कैन सी दैट। लेट्स डू इट, लेट्स डू इट देन। Remove the clothes. Faster. Faster. Remove the clothes faster. Perfect. लेट जाओ। श्श, आराम से लेटना। तुम्हारे ऊपर आ गई हूँ। The best part is that I'm ovulating. Oh my god, it's so wet. ज़्यादा आवाज़ मत करना होगे, क्योंकि मेरे फ्लैट के बगल में लोग रहते हैं। और अगर ज़्यादा आवाज़ उन तक चली गई तो वो चुगली कर देंगे मेरे मॉम डैड को। अगर ज़्यादा चिल्लाने का मन करे तो बता देना, मैं तुम्हारे मुंह में अपना हाथ रख दूंगी, ठीक है? ओके, अब मैं कर रही हूँ, ठीक है ना? बस